इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा बताने वाला हूँ, एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ जिसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी बहुत ही तेजी के साथ और बहुत ही आसानी से ठीक होने लगेगी। ये नुस्खा जो आज मैं आपको बताऊंगा ये सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों ही में इफेक्टिव है और आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट्स देती है। अगर आप तरह तरह की दवाइयों को इस्तेमाल करते करते थक गए हैं, कफ सिरप पीते पीते आप थक चुके हैं, तो एक बार इस नुस्खे को जरूर ट्राई करना। आई एम श्योर कि आप इससे डिसअपॉइंट नहीं होंगे और आपको रिजल्ट्स बहुत ही बढ़िया मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी तो खांसी का ये नुस्खा जो आज हम बनाने वाले हैं ये आप बड़ों को भी दे सकते हैं और बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ 5 इंग्रेडिएंट्स की जरूरत पड़ेगी और ये पांचों इंग्रेडिएंट्स आपको आराम से अपने किचन में मिल जाएंगे। सबसे पहली चीज जो आपको इसमें चाहिए वो है काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर। दोस्तों काली मिर्च जो होती है इसके अंदर एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टीज होती है। एक्सपेक्टोरेंट प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि आपके सीने के अंदर जमा जो कफ होता है, बलगम जो चिपक जाता है आपकी सांस की नालियों में, उसको ये पतला करके साफ करके बाहर निकालने का काम करती है, जिससे आपकी सांस की नालियां साफ होती हैं, इन्फेक्शन दूर होता है और आपकी खांसी को कम करने में आपको मदद मिलती है। दूसरी चीज जो इसमें आपको इस्तेमाल करनी है वो है काला नमक। काला नमक सभी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स में आपको फायदा देता है। काला नमक सूखी खांसी को भी कम करता है और बलगम वाली कफ वाली खांसी में भी आपको काफी ज्यादा आराम देता है। ये बेसिकली आपके सांस की नालियों को रिलैक्स करने का काम करता है, क्योंकि अक्सर क्या होता है जब आपको पुरानी खांसी होती है तो उसकी वजह से आपकी जो सांस की नालियां होती हैं, ब्रोंकाई होते हैं, वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, उनमें जकड़न पैदा हो जाती है। तो काला नमक इस जकड़न को दूर करता है, उसे रिलैक्स करता है सांस की नालियों को, और उसकी वजह से आपको सांस लेने में भी आराम होता है और आपकी खांसी भी कम होने लगती है। तीसरी चीज आपको चाहिए अजवाइन। अजवाइन भी आपके चेस्ट कंजेशन को दूर करने के लिए और खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही बढ़िया चीज है। इसके अलावा आपको चाहिए हरी इलायची यानी छोटी इलायची। छोटी इलायची के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि आपके थ्रोट इन्फेक्शन को दूर करती है, आपके चेस्ट को सूद करती है, चेस्ट के अंदर जो बलगम जम जाता है उसको ठीक करती है और आपको खांसी जुकाम में भी काफी ज्यादा इससे फायदा मिलता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो आखिरी चीज आपको इसमें चाहिए यानी पांचवी चीज चाहिए वो है अदरक यानी जिंजर। अदरक के अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि आपके चेस्ट की कंजेशन को दूर करती हैं, आपके चेस्ट के अंदर जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करती हैं, आपके फेफड़ों के अंदर सूजन जो आ जाती है उसको कम करने का काम करती है, आपकी सांस की नालियों को सूद करती है, आपके चेस्ट के अंदर जो बलगम जमा होता है उस बलगम को साफ करने का काम करती है और खांसी जुकाम साइनोसाइटिस जैसी अलग अलग तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को ठीक करने में भी आपको काफी ज्यादा मदद करता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 1/4 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून आपको चाहिए काला नमक, 1 टीस्पून आपको चाहिए अजवाइन, 4 टीस्पून आपको चाहिए कसा हुआ अदरक और 4-5 आप ले लीजिए छोटी इलायची और इस इलायची के आप बीज निकाल के रख लीजिए, उसका छिलका आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इन सभी चीजों को, पांचों चीजों को आप आपस में अच्छी तरीके से मिला लीजिए और उसके बाद आप लीजिए 5 टेबल स्पून गुड़। इस 5 टेबल स्पून गुड़ को आप एक नॉन स्टिक कढ़ाई के अंदर डालिए और उसके अंदर थोड़ा सा आप जो है वो पानी डाल दीजिए ताकि ये चिपके ना कढ़ाई में। इसको आप एक सिम आंच पे यानी धीमी आंच पे गैस के ऊपर रख दीजिए और जब ये आपका गुड़ पिघल जाए तो इसके अंदर आपको डालनी है ये सारी चीजें जो आपने अभी आपस में मिलाई थी। ये जो गुड़ है आपका दोस्तों, इसको ज्यादा आपको नहीं पकाना है, क्योंकि ज्यादा अगर आप पका देंगे, इसको जला देंगे तो ये कड़वा हो जाएगा और आपको टेस्ट में बहुत बुरा लगेगा। इसलिए बिल्कुल हल्का सा जब वो पिघलना शुरू हो जाए तो तभी आपको ये सारी चीजें डाल देनी है और डालने के बाद सिर्फ 1 से 2 मिनट इसको आपको पकाना है। अगेन ये ध्यान रखना है कि आपकी आंच जो है वो सिम रहनी चाहिए और गुड़ जो है वो जलना नहीं चाहिए। अच्छी तरीके से इसको आप पका लीजिए और उसके बाद इसको आप एक कांच के जार के अंदर निकाल के रख लीजिए। इस नुस्खे को आपको लेना है आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोते समय। सुबह में आप इसको किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन रात को आप इसको सोते टाइम ही लें और जब भी इसको आप लें तो हमेशा गर्म पानी से इस्तेमाल करें। इसको लेने के बाद आपको कोई ठंडी चीज या कोई खट्टी चीज इस्तेमाल नहीं करनी है और इसके साथ स्मोकिंग वगैरह का भी आपको परहेज रखना है। अगर आपको ज्यादा खांसी कभी आ रही है तो आप इसको SOS भी ले सकते हैं, यानी जब जरूरत हो तब भी ले सकते हैं। इसको लेने से विदिन 10 मिनट्स आपकी खांसी जो है वो कम होनी शुरू हो जाएगी और अगर आपको क्रॉनिक कफ रहती है, पुरानी खांसी है, तो आप इसको 3 से लेकर 7 दिन तक इस्तेमाल कीजिए। 3 से 7 दिन में आपको काफी ज्यादा आराम आपकी खांसी में मिल जाएगा। अगर खांसी बहुत ही ज्यादा पुरानी है या बहुत ही ज्यादा शिद्दत के साथ आपको होती है तो आप इसको 7 दिन से ज्यादा भी ले सकते हैं, 21 दिन या फिर 1 महीना तक भी आप इसको आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई नुकसान इससे आपको नहीं होगा। दोस्तों ये नुस्खा जो मैंने आज आपको बताया है ये आप चाहें तो बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन 10 साल से छोटे बच्चों को इसको आपको नहीं देना है। 10 साल से लेके 16 साल तक के जितने बच्चे होते हैं उनको अगर आप इसे देना चाहते हैं तो आपको डोज आधी कर देनी है, यानी आधी चम्मच की जगह आपको 1/4 चम्मच बच्चों को देना है। चम्मच यानी टी स्पून।
दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और ये नुस्खा जो आज मैंने आपको बताया ये आपकी खांसी को दूर करने में आपकी काफी ज्यादा मदद करेगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे सबके साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कीजिए।